हम लोग रहते हैं उस मार्केट के बारे में। और आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ हमारे ही मार्केट में बने एक स्कूल के बारे में जो इस समय मोस्ट वायरल है। दिखाते हैं आपको ये वायरल। ये जो स्कूल है इसका नाम है सरस्वती विद्या मंदिर इंटर कॉलेज स्कूल। पहले ये इंटर कॉलेज नहीं था, अभी कुछ दिन पहले ही, यही कोई 2-3 महीने पहले ये इंटर कॉलेज हुआ है। आपको इसके अंदर का सिनेमैटिक व्यूज़ कुछ दिन बाद दिखा देंगे, क्योंकि आज आपको हम मिलाते हैं एक ऐसे स्ट्रीट फूड से जो यहाँ इस ही स्कूल में आया है अभी न्यू एनसीसी का सीज़न। देखिए जैसे कि यहाँ पर अभी दिख रहा है आपको 26 यूपी BN NCC लखीमपुर खीरी। यहाँ पर मतलब एनसीसी की भी तैयारी कराई जाती है जो यहाँ पर ये स्कूल है इसी में। और आपको एक ऐसे स्ट्रीट फूड से मिलाते हैं जो मोस्ट वायरल है हमारे मार्केट में, सबसे ज़्यादा यही वायरल है। और हमारे यहाँ की ये जो गांव हैं इधर आसपास के वो भी यहीं आते हैं। मतलब आपको मैं दिखाता हूँ, अभी जुड़े रहना हमारे इस ब्लॉग के साथ। आई होप आपको आज का ब्लॉग भी पसंद आएगा। भैया जी बनाते हैं अभी स्ट्रीट फूड, ये अपना फेस दिखाना नहीं चाह रहे हैं तो मैं बताता हूँ ये क्या क्या बनाते हैं। ये बनाते हैं यहाँ पर फिंगर और स्प्रिंग रोल और ब्रेड और क्या कहते हैं मोमोज भी बनाते हैं। वेरी स्पाइसी चीज़ें हैं। काफ़ी टेस्टी भी है इनके ब्रेड।